हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। दोस्तों, जब भी मौसम बदलता है तो सर्दी, खांसी, जुकाम, हल्का बुखार, वायरल फ्लू ये कॉमन प्रॉब्लम है। तो आज इसी सर्दी, खांसी, जुकाम से छुटकारा पाने के लिए मैं आपके साथ एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा शेयर कर रही हूँ, जिसका अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम कुछ भी हो वो तो ठीक हो ही जाएगा। साथ ही साथ बच्चे या बड़े जिनके छाती में बलगम जम जाता है, कफ जम जाता है, बाहर नहीं निकलता शरीर से, वो भी इस नुस्खे के इस्तेमाल से आसानी से आपके शरीर से बाहर निकल जाएगा और जुकाम खांसी भी ठीक हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का नुस्खा। और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में 1 गिलास दूध ले लीजिए और इसमें मलाई नहीं होनी चाहिए। दूध में आप एक उबाल लगा लीजिए। जैसे ही दूध उबल जाएगा हमें चाहिए 1 चम्मच कद्दूकस करी हुई अदरक, छोटी चम्मच चाहिए। उबलने के बाद आपको दूध में डालना है, उबाल आने से पहले नहीं डालना। तो यहाँ मैंने अदरक डाल के मिला दी है और इसके बाद थोड़ा सा दूध को चलाते रहें। अब हमें चाहिए 4 काली मिर्च और 2 लौंग। ये खांसी, जुकाम, बलगम निकालने में बहुत फायदेमंद है। इसे भी कूट कर इसमें डाल दें और अच्छे तरीके से मिला दें। दूध को बीच बीच में चलाते जरूर रहें ताकि अदरक की वजह से फटे ना। नेक्स्ट हमें चाहिए 1/4 चम्मच हल्दी। हल्दी एंटीबैक्टीरियल होती है, एंटीसेप्टिक होती है, जुकाम, खांसी और हीलिंग करने में बहुत अच्छी है। इसको डाल के एक उबाल अच्छे तरीके से लगा लें। एक बार दूध अच्छे से उबलकर ऊपर तक आ जाए। अब हमें चाहिए स्वाद के हिसाब से गुड़, और यहाँ पे करीब 2 चम्मच मैं ले रही हूँ। या चीनी नहीं डालनी, ध्यान रखिएगा, उससे खांसी बढ़ती है। तो हमें गुड़ डालना है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। गुड़ डालने के बाद आप चलाते जरूर रहें और एक उबाल अच्छे तरीके से लगा लें, यानी कि जब तक गुड़ घुल ना जाए। इसके बाद गैस को बंद कर दीजिए और इसको छान लीजिए। और ये जो हमने नुस्खा बनाया है, जो दूध बनकर तैयार हुआ है, इसको आप दिन में 2 बार ले सकते हो, सुबह के टाइम भी और रात के टाइम भी। रात को सोने से पहले आप इसको जरूर लें और इसको आप हल्का गुनगुना नहीं, जितना तेज गर्म आप चाय जैसा पी सके उतना तेज गर्म पिएं। और इसके तुरंत बाद आप कोई ठंडी चीज ना खाएं या पानी ना पिए, कम से कम आधे घंटे तक। अगर बड़ों के लिए आप 1 गिलास दे रहे हैं तो बच्चों को आप आधी मात्रा दें, यानी कि आधा गिलास। इसको बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी पी सकते हैं। और दोस्तों, ये ना सिर्फ आपका सर्दी, जुकाम, खांसी ठीक करता है, बल्कि आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाता है, जिससे आपको बहुत सारे दूसरे हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। तो आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।